garbas and... It's all because of you. No, no, all not that. No, but seriously, it's all because of every one of you that this film is deserving this is all our the family, respect. Yeah, this is media is our family, that's the thing. So because of all media people. Thanks. Or Singh Saab Kabhi. Hello? Suraj ji. Suraj ji. This is my second film with Salman. Savariya, but that was, he was in a special appearance, Salman, in that film. But I don't understand numbers, honestly. I agree with you. I really don't understand numbers. मेरे को मेरे पल्ले ही नहीं पड़ता कि ये क्या है क्या हो रहा है. मैं हर रोज मुझे Fox से फोन आता है कि ये है. I said ये अच्छी बात है कि बुरी बात है. तो तेरे एक बहुत ही अच्छी बात है. तो I said okay. So he's then everybody is congratulating me. But what I love is that I'm getting messages and calls from people who have never messaged me or called me in my life. And it's not from the industry. It's people not from the industry. And I am getting lots of calls from abroad, Indians abroad who are watching the film and they're missing home so much. I think for me, that is the best thing when something affects you emotionally in any way. So I'm only getting positivity and that is overwhelming for me. And in on a different scale, obviously, because this film has done those kind of numbers, so obviously, bahut sare logon ne film dekhi hai. Aur social media mein mujhe predominantly bahut sari negativity milti hai, abhi sirf positivity mil rahi hai. So for me also that's really, really happy and it's obviously thanks to Suraj sir and Salman and to Fox and everybody. So nothing to do with me, but I'm very happy. Suraj ji? Salman, you'll be more open to do films like abhi family drama. In fact, like Suraj all, I've started off only with Maine Pyar Kiya. Yeah, na, I know, but abhi ka trend is tarah ka and nahi. Even, in fact, even, like, even Bibi Hota Aisi was family drama. Even Bibi Hota Aisi was a family drama. Suraj ji? Too much of it. Yeah, Faruk Sheikh dekha ji. Do you feel like abhi filmmakers will be a little bit encouraged after this particular film? Like, jaise aapne bhi kaha ki ek family drama ko thoda aage push up karna chahiye. To is film se logo ko thodi himmat hogi. And Vijay ji, aapse bhi main kehna chahunga ki is film ko aap kitne encourage. दूसरी अगली फिल्म भी कोई अगर फैमिली ड्रामा अच्छी आए तो यू वुड बी सपोर्टिंग द फिल्म. या आई थिंक सच फिल्म शुड बी मेड मोर. सबका अपना अपना नजरिया होता है. मेरा फैमिली का नजरिया अलग होगा. कोई और मेकर विल मेक अ डिफरेंट. एवरी हाउस एवरी विंडो हैज अ स्टोरी इन अ फैमिली. सो इतनी कहानियां हैं तो हम सब बनाए. सब किस्म की फिल्में चलती हैं बट कुछ मेकर्स जिनके मन में है तो ज़रूर बनाएं. बिकॉज थ्रू दिस फिल्म जिस किस्म का बिजनेस हुआ एटलीस्ट सबके सामने आता है कि हाँ आप बनाएंगे. इट्स अगेंस्ट द विंड बट बनाएंगे तो एक ऑडियंस है. सबसे बड़ी सबसे खुशी मुझे इस बात की. ऑफ कोर्स वी आर हैप्पी विद द नंबर्स एंड द मनी बट जी. सूरज जी नो प्लीज लेडीज फर्स्ट. सॉरी आप पहले बोलिए. जी ने मैं ये कह रहा था कि इतने सारे जैसे पाजी का सवाल था. यू नो लोग इतने कॉम्प्लिकेटेड हो गए हैं और इतने रिजर्व हो गए इमोशंस के बारे में यू नो कीपिंग देयर इमोशंस विद इन देम कि जब वो देखते हैं ऐसी चीज ना एक थोड़ा सा टाइम लगता है उसको एक्सेप्ट करने में. पीपल आर गेटिंग मोर एंड मोर कॉम्प्लिकेटेड टू जो सिंप्लिसिटी है देख के अरे यार यू डोंट नो हाउ टू रिएक्ट टू इट. ये ऐसा हो सकता है वाकई में हो सकता है ऐसा कोई परिवार हो सकता है कि ये इतना बड़ा प्रॉब्लम इतने आसानी से सॉल्व हो सकता है हंसते खेलते गाते गाते. सो इट इज वेरी डिफिकल्ट. सो व्हेन यू गो एंड वॉच अ फिल्म लाइक दिस यू नीड टू गो एंड वॉच इट. हाँ भाई ये मैं हूँ ये हम इसको सॉल्व कर सकते हैं. अगर इसके अंदर इस फिल्म के अंदर आप यू नो कोई एक मैथमेटिकल यू नो मैथमेटिकल एक आंकड़ा लेके जाओ एक के ये इसको हम ऐसे ही सॉल्व कर सकते हैं. कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज है उसको यू नो बड़े ही तरकीब से यू नो सॉल्व कर सकते हैं वो कभी नहीं होगा सर. वो सिर्फ सिंप्लिसिटी से और दिल से ही होगा. और दिल की जो चीजें हैं ना बहुत सिंपल होती हैं. समझे भाजी जी. सूरज जी
सूरज जी आपकी फिल्में इंसानियत और इंसानी खूबसूरत इंसानों पर आधारित होती हैं, तो आपने एक बार कहा था कि वो अंदर से इंसान अगर खूबसूरत है तो वो एक्टर भी बहुत अच्छा है और उनसे काम निकालना बहुत आसान हो जाता है, इस लिहाज से ये दोनों उस कसौटी में कितने खरे उतरे? लोग मुझे हमेशा, कई एक्टर, हालांकि सलमान भाई, सोनम ने कभी नहीं, बट मुझे हमेशा लोग पूछते हैं हाउ डू आई प्रिपेयर, तो मैं सिर्फ बोलता हूँ हमेशा ना सबको सॉरी वॉरी बोल के आओ घर पे, जो जो बिकॉज आप कम, व्हेन वी कम ऑन अ सेट इट शुड बी एक्चुअली शुड रिफ्लेक्ट द गॉड, सो वो व्हेन देन यू स्टार्ट लाइकिंग योर सेल्फ, एंड अगर आप खुद को पसंद करते हो ना तो देन यू नो यू फील ब्यूटिफुल, यू लुक ब्यूटिफुल, सो इस मायने में मैंने ये कहा। और बाकी जहाँ इंसानियत और जहाँ फिल्म है, तो ऐसा नहीं है, समझ में, एक वेरी इंपॉर्टेंट आई गॉट अ रिएक्शन फॉर दिस फिल्म जिसका मुझे एक बार जवाब नहीं मिला, और वो ये था कि लोग पिक्चर देख रहे हैं तो मुझे बोले कि ऐसा होता ही नहीं है आज, फैक्ट है, मैं बोलता हूँ मैं मानता हूँ ऐसा नहीं होता, ऐसा कोई होता नहीं है। 1% सेड आजकल हमारे सब के दिल जो इतने स्कार्ड हो गए हैं, जो दुनिया में होता है तो इतने स्कार्ड हो गए कि हम ये देखना नहीं चाहते, क्योंकि हमें वापस वो हर्ट मत करो, वो ऊपर उठाओ मत चीज़ें जो दबी हुई हैं, जो मैली हैं, जो, बिकॉज ज़िंदगी ऐसी है नहीं। ये एक सल्यूशन मैं बहुत टाइम से ढूंढ रहा हूँ, इसका मेरे पास कोई सल्यूशन है नहीं, बट दिस इज़ वॉट वी शुड बी, बट हाँ दुनिया इज़ मेकिंग अस मोर एंड मोर स्कार्ड, सो दिस इज़ सम ऑफ माय नेक्स्ट एजेंडा। एक देखो, जैसे कि दबंग की फैमिली थी, फर्स्ट दबंग की फैमिली थी, अब उस डायरेक्टर का और हम सब का सोचने का वो अंदाज था, एंग्स था उस यू नो उसके अंदर, यू नो बहुत ही यू नो पैसों के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर। अब एक तो वो दिखा दिया और फिर वो सॉल्व हो जाता है, बट देन दैट डज नॉट बिकम अ फैमिली फिल्म, दैट बिकम्स एन एक्शन फिल्म। दिस फिल्म हमने हर चीज़ को, नेगेटिविटी को भी कम कर दिया और उसको सॉल्व किया है। अब आप अपनी अपनी खानदान के अंदर, अपने फैमिलीज के अंदर देख के डिसाइड करें कि हमारा किस लेवल का है, उसमें आपको उतना ही मेहनत करना पड़ेगा टू सॉल्व थिंग्स। सूरज जी आई एम ब्लेस्ड। सोनम, आपको सबसे बेस्ट कॉम्प्लीमेंट क्या मिला है, सबसे खूबसूरत? सबसे बेस्ट कॉम्प्लीमेंट मेरे को सूरज जी ने दिया। क्या? यू हैव डन योर जॉब वेल। आई थिंक दैट्स द बेस्ट कॉम्प्लीमेंट एन एक्टर कैन गेट व्हेन द डायरेक्टर इज हैप्पी विद योर वर्क। सूरज जी, रिलीज से पहले आप थोड़े से नर्वस थे कि फिल्म ओवर बजट हो गई है, कैसे होगा, क्या होगा, अब क्या फील हो रहा है? अभी भी नाउ यू सैटिस्फाइड? अभी भी है, अभी जब तक इस पिक्चर का एंड बिजनेस नहीं आएगा अभी भी नर्वस है। सूरज जी यहां पर, सूरज जी मेरा ये, अरे जवाब तो देने दो यार सूरज जी। बोल, इन्होंने दे दिया जवाब। आप बोले, आप नर्वसनेस, अरे वेट, जवाब देने दो। नर्वसनेस तब भी है, अब भी है, बिकॉज एक्सपेंसिव होती हैं पिक्चरें, स्पेशली जब आप एक धुन में बनाते हैं, एक उसमें बहाव बाद में आप देखो, अरे कितना सब कुछ लगा देते हैं। सूरज जी आई थिंक दैट्स व्हाट फिल्म मेकिंग इज, नहीं तो आप दुकान खोलो, डॉक्टर में डू अ बिजनेस, किसने कहा ये बनाओ, बट देन दैट्स व्हाट इट इज। सूरज जी यहाँ पर मेरा धन्यवाद। कैन आई जस्ट, आई थिंक देयर इज अ क्वेश्चन देयर एंड देन वी विल कम बैक। सूरज जी, मेरा प्रश्न आपसे है कि राजेश प्रोडक्शन इज नोन फॉर फैमिली ड्रामा मूवीज, जबकि आपके पास हुकुम का एक का है हु इज ऑलरेडी मेड इज, मतलब एक एक्शन हीरो करके भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन अब तक आपने उस तरह का सलमान जी से कुछ काम करवाया नहीं है, ऐसे क्यों? इनका पहला फाइट मैंने किया, हाँ फर्स्ट, बट अभी नहीं आता मुझे वो बनाना, तो क्या करूं, अभी मैं बनाऊंगा ना तो लगेगा कि ये कौन सा। इस फिल्म में एक गन था, इस फिल्म में एक एयर गन, वो पम्प गन, तो मैंने ऐसे उठाया तो जो पम्प गन ओनर था वो बोले सर ऐसे मत उठा, ऐसे लग रहे पतंग उड़ा रहे तो सबसे ज्यादा टाइम तो एक्शन में लगा, इनसे पूछे तो। अब एवरी मेकर, अभी नहीं आता,
100%, if you see business-wise, make an action picture with Salman Khan and this is the numbers and this tension. But cannot. Suraj ji, jab se aapne film ka promotion start kiya hai, tab se aap ye keh rahe the ki ye logo ke liye film banayi hai, aapne dil se banayi hai, lekin profit utna hi zaruri hai jitna film. To kitni profit abhi tak ho chuki?